जब हम होम्योपैथिक में हम मिजाज कहते हैं ये मुराद नहीं कि अखलाक से बात करता है या बद अखलाक़ी से मिजाज का ताल्लुक हर किस्म की के रुझाना से है मेरा मिजाज और रुझान एक ही चीज़ के दो नाम हैं और रुझान में बीमारियों के, के अमल का रुझान भी दाखिल है मसलन मिजाज का से ये मुराद है अव्वल सबसे पहले जहनी इलामते सबसे अहम कि वो उसमें तुर्शरई अखलाक़ रोने की तरफ मैलान या सख्त मिजाजी और खुश्की की तरफ मैलान और किस किस्म के मौसम पसंद हैं सर्दी गर्मी या बरसात या खुश मौसम और खुश्क सर्द या गर्म सर्द खुश्क सर्द खुश्क न तर मौसम गर्म का गर्मी का या तर मौसम सर्दी का इस तरह के फ़र्क फिर मिजाज के लिहाज से ये भी देखा जाता है कौन सा सीज़न उसके लिए अच्छा गुजरता है कौन सा सीज़न ख़राब है यानी बरसात और दूसरे मौसम के अलावा बहार और ख़जा का असर फिर दिन को ज्यादा उसकी तकलीफें बढ़ती हैं या रात को बढ़ती हैं आराम से बिलमूम और ये जब मिजाज का तकलीफों से ताल्लुक जोड़ेंगी तो उस वक्त तो या जोड़ेंगे तो याद रखना कि मिजाज के उन तकलीफों से ताल्लुक जोड़ा जाता है जो दायमी हों, आजी तकलीफें खुद अपना मिजाज लेकर आती हैं उसको आप मिजाज मरीज के मिजाज में शामिल नहीं कर सकते जिसम कैसा है एक दफ़ा अब सवाल हुआ था कल किसी ने किया था खैर मंसूरा ने शायद किया था कि आपने किया था आपने हाँ ठीक है मिस गाज़ी ने कि हम पढ़ती हैं कि कोई पतला लंबा और बहुत सफ़ेद रंग या उसके बाल मलायम और रेशमी और कमज़ोर हड्डियाँ नाजुक कोई मोटा फरबहा और इस किस्म के हुलिए भी लिखे होते हैं चबी शॉर्ट तो कहते हैं ये इसका क्या मतलब है यही मिजाज है जिसमा जिस्म में जब ये मिजाज ढले तो इसको भी शामिल कर लिया जाता है मसलन बाज़ किस्म के मरीज़ ऐसे हैं दमे के जो छोटे कद के हैं मोटा जिस्म है चर्बी ज़्यादा है और सांस लेना दुशवार पसीने आते हैं तो ऐसे मरीज़ को और ठंडे पसीने आ जाते हैं दिल घटता है ऐसे मरीज के तस्वूर के साथ कार्बोवेज आर्जी बीमारी के तौर पर काम आएगी और दिमाग में आती है लेकिन मुस्तकिल तौर पर देखें तो कैलकेरिया कार्ब का ख्याल आता है तो इस तरह मिजाजों को शिनाख्त करना और दवाओं के तजुर्बों में जब आप एक मरीज की डिस्क्रिप्शन लिखते हैं तो उस डिस्क्रिप्शन में ये लिखना कि इसका कद इतना है इसका जिसम इस किस्म का है रंग में पुख्तगी पाई जाती है या कच्चा पन जो आपने सफेदी की बात की है वो सफ़ेदी वाइट और ब्लैक के लिहाज से नहीं है वो सेहत के नतीजे में या बनावट के नतीजे में बाज अगर नस्बता गहरे रंग की कॉमों से भी ताल्लु रखते हैं तो उसमें एक हल्कापन आपको नज़र आएगा रंग में सफेद तो ही ढूंढनी जरूरी नहीं है ये तो नहीं कि ये बीमारी सिर्फ अंग्रेजों में ही पाई जाती है दुनिया की हर कौम में पाई जाती है इलामतें तनासुब के नस्बत के लिहाज से देखी जाती हैं तो एक बच्चा जो जल्दी ग्रो करता है और उसके बालों का रंग तेज़ी की बजाय हल्केपन की तरफ मायल है ब्लॉन्डिश है या वो अंग्रेजों वगैरह में होगा तो सफ़ेद रंग का अगर स्या रंग वाले बालों वाले वाली कौम में होगा तो स्याही में कमी होगी कुछ थोड़े सी ब्राउनिश मैलान होगा तो ये चीज़ें जब आप होम्योपैथ किताबों में पढ़ते हैं तो आमतौर पर हमारे होम्योपैथ मिनवान नकल करते चले जाते हैं ये नहीं सोचते कि जिस डॉक्टर ने बात लिखी है उसने अपने मुल्क के तजर्बे के लिहाज से एक मरीज को का तारफ़ कराने की कोशिश की है वही तारफ़ मुख्तलफ रंग इख्तियार कर लेता है लेकिन होता बुनियादी तौर पर वही है यानी कद का जहाँ तक ताल्लुक है जो बच्चा जल्द जल्द बढ़े और लंबा होना शुरू हो जाए उसकी जिल में कमज़ोरी कैसा एहसास हो जिसको कहते हैं ना फेयर फेयर कलर्ड वो आम फेयर कलर नहीं है बल्कि जल्द में कमज़ोरी की वजह से रंग की तेज़ी कम हो जाए बाल पतले और मलायम बाज दफ़ा तो वैसे ही अच्छी कॉन्स्टिट्यूशन के भी होते हैं वो बालों की ज़ाती खूबसूरती है बालों के बाल ज़्यादा सख्त होते हैं लेकिन वैसे कमज़ोर होते हैं लेकिन यहाँ जो बाल बस बयान किए जाते हैं उससे मराद है इस मरीज की कॉन्स्टिट्यूशन की नज़ाकत बालों में भी दाखिल हो गई है और ऐसे मरीज की हड्डियाँ तेज़ बढ़ती हैं मगर कमज़ोर होती हैं इसको कहते हैं फास्फोरस का मिजाज फास्फोरस का मरीज अगर जिसमानी तौर पर बयान किया जाए तो इससे मिलता जुलता होगा लेकिन इसका हरग ये मतलब नहीं कि फास्फोरस सिर्फ इन मरीजों में काम आता है मुराद है कि अगर किसी मरीज, ऐसे मरीज से वास्ता हो और उसकी जहनी इलामतें और दीगर इलामतें भी फास्फोरस से मुशाबे हों तो फास्फोरस उसकी मुस्तकिल दवा है उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल दवा यानी उसकी जिस्मानी बनावट की दुआ फास्फोरस है और आमतौर पर उसकी हर बीमारी में फास्फोरस कुछ न ने कुछ नेक असर जरूर दिखाएगा क्योंकि जिस्म की बुनियादी कमजोरी ऐसी है गोया उसको फास्फोरस का जहर दिया गया था तो इसलिए मिजाज नोट करना यह बड़ा जरूरी है